आ रहा, क्यों आ रहा उसका रीजन मैं अभी आपको दिखाता हूँ। ये आ रहा है इसलिए, इसका जो है ना गैस लीकेज है। यहाँ से गैस लीकेज होने की वजह से F3 एरर आता है। यहाँ पे गैस लीकेज है, देख सकते हैं आप। और भी अदर रीजन लगता है, जैसे कंडेंसर कॉइल चौक हो गया, या सेंसर खराब हो गया, एम्बिएंट सेंसर खराब हो गया, डिस्चार्ज सेंसर खराब हो गया, तो F3 एरर आता है इसमें।